चंद तस्वीरें बुता, कुछ हसीनों के खतूत, बाद मरने के मेरे घर से ये सामान निकला। ये वो असनाद हैं जो हमारे वालिद साहब और हमारे दादा साहब को उनकी मुख्तलिफ खिदमात में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान में दी गई थी। ये 1941 का एक डॉक्यूमेंट है, एक सर्टिफिकेट है जो हमारे दादा साहब मिस्टर यावर हुसैन, जो 1941 में बलूचिस्तान के तहसीलदार थे। उनकी कुछ खिदमात थी बलूचिस्तान में, उसकी रिकॉग्निशन में ये सर्टिफिकेट उनको दिए गए थे। ये 1941 का एक सर्टिफिकेट है जो उस वक्त के सेंसस ऑपरेशन यानी मरदमशुमारी का जो बलूचिस्तान का प्रोजेक्ट था वो उन्होंने सक्सेसफुली किया था और उस वक्त के गवर्नर जनरल ने उन्हें ये सनद दी थी 1941 में। ये एक और सनद है, बलूचिस्तान सेंसस, ये भी सेंसस ही का है और ये 2011 का है, ये उससे भी पहले का है। 1911, मोर देन 100 years बैक, ये शेख यावर हुसैन साहब ने बलूचिस्तान में जो इन रिकग्निशन ऑफ गुड सर्विसेज रेंडर्ड इन द सेंसस ऑपरेशन अगेन इन 1911, काफ़ी खस्ता हाल हो चुका है। अभी हम कोशिश करेंगे इसको रिक्लेम करने की। एक और सनद शेख यावर हुसैन 1941, ये सनद भी चीफ कमिश्नर ने उन्हें प्रेजेंट की थी और हिज गुड वर्क इन बलूचिस्तान सेटलमेंट ड्यूरिंग द ईयर 1945, ये भी 1945 का एक सर्टिफिकेट है जो उनकी खिदमात की रिकग्निशन में उस वक्त की गवर्नमेंट ने उन्हें दिया था। हिज गुड वर्क इन द बलूचिस्तान सेटलमेंट ड्यूरिंग 3 years, ये एक 3 years का एक तवील मुद्दत प्रोजेक्ट था जिसमें बलूचिस्तान की ज़मीनों का बंदोबस्त, उर्दू में जिसे कहा जाता है सेटलमेंट, जिसमें लैंड्स की मेजरमेंट, उनकी वैल्यू, लैंड की वैल्यू और उसकी हदूद, उन ज़मीनों का की जो हिस्सादारी है मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के दरमियान, तो उसकी ये सारी जो सेटलमेंट थी, इसका जो बंदोबस्त था, ज़मीनों का जो बंदोबस्त था, लैंड रेवेन्यू का ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो कि 1945 में मिस्टर यावर हुसैन, शेख यावर हुसैन, जो कि सेटलमेंट तहसीलदार थे, उन्होंने ये प्रोजेक्ट किया था जिसकी रिकग्निशन में ये सर्टिफिकेट उनको दिया गया था। ये एक और सर्टिफिकेट है 1950 का, ये हमारे वालिद साहब को अवार्ड हुआ था। Commissioner, Chief Commissioner in Balochistan is pleased to award this sanad to Mr. Namwar Hussain, Senior Assistant Food Directorate, as a remark of his appreciation of his benevolence and devotion to duty. 1950, ये एक मरतबा वाले साहब ने डिस्कस किया था कि एक बलूचिस्तान के अकाउंट्स से जो इंडिया के साथ सेटलमेंट होनी थी आफ्टर पार्टीशन 1950 में, इंडिया की तरफ से जो अकाउंट्स पेश किए गए थे और पाकिस्तान की तरफ से जो अकाउंट्स बनाए गए थे, वो वालिद साहब ने बलूचिस्तान के अकाउंट्स बनाए थे और उनको ऑडिट किया था और उसमें कि ऑडिट के नतीजे में वालिद साहब ने बहुत से ऐसे फेक अकाउंट्स आइडेंटिफाई किए थे जो इंडियन गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के के खाते में डाले हुए थे, जिससे बहुत बड़ा अमाउंट जो है वो वापस इंडिया की तरफ गया था और बलूचिस्तान को उसकी बहुत बड़ी सेविंग हुई थी। तो इस एप्रिसिएशन में ये सर्टिफिकेट 1950 में वालिद साहब को अवार्ड हुआ था।
आइए इन डॉक्यूमेंट्स, कोशिश करते हैं कि इन डॉक्यूमेंट्स को कुछ महफूज किया जाए इसी तरीके से, ताकि हमारी आने वाली नस्लों के लिए एक अच्छा पैगाम हो।